मैं इस बॉटल के अंदर पानी डाल रहा हूं और पानी के बाद अब मैं ऐड करने जा रहा हूं इसमें कॉस्टिक सोडा। ये एक तरह का बेसिक सॉल्यूशन बन चुका है। अब बेसिक सॉल्यूशन के अंदर मेटल ऐड करेंगे। अब बस बैठे रहो, जादू देखो। अभिनव देख, रिएक्शन हो रहा है, रिएक्शन हो रहा है। डर क्यों रहा है? नहीं फटेगी। हमारा कैमरामैन डर रहा है, कह रहा सर बोतल फट गई तो तू क्लोजअप ले, मैं हूं ना पास में, क्या दिक्कत है? ये पॉप साउंड तो नहीं होता शायद, बूम होता है। पॉप साउंड तो सुन के ऐसा नहीं आता कि कुछ चटर पटर टाइप। बेसिकली इस बैलून के अंदर हाइड्रोजन गैस थी और हाइड्रोजन गैस पॉप साउंड के साथ बर्न करती है, और बर्न क्या करती है तो ब्लास्ट करती है।